अस्सलाम वालेकुम। जी, रिचार्जेबल मिनी हैंडी टेबल फ़ैन विथ वाटर हम्डिफायर के साथ आपको ये शो करवाया जा रहा है। इसमें थ्री फ़ैन जो है वो 3 गियर शिफ्ट में है, लो स्पीड में है, मिडिल स्पीड में और हाई स्पीड में है। और हम्डिफायर और इसमें जो है वो 2 गियर शिफ्ट में है, जो कि लॉन्ग टाइम स्प्रे और इंटरवल स्प्रे में है। तो डिस्काउंट क्वांटिटी पे आपको मिल जाएगा। और ऑर्डर के लिए व्हाट्सअप नंबर पे रब्ता करें। जज़ाकल्लाह।